Good morning, dear students. Hope you all are fine and doing well. So, yesterday we were going through this chapter named Three Questions. Let's move forward. The man felt better and asked for something to drink. The king brought fresh water and gave it to him. By this time, the sun had set and the air was cool. The king, with the hermit's help, carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. The man closed his eyes and lay quiet. The king, tired by his walk and the work he had done, lay down on the floor and slept through the night. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man laying on the bed was. "Forgive me," said the bearded man in a weak voice, when he saw that the king was awake. "I do not know you and have nothing to forgive you for," said the king. "You do not know me, but I know you. I am that enemy of yours who swore revenge on you because you put my brother to death and seized my property. I knew you had gone alone to see that hermit, and I made up my mind to kill you on your way home. But the day passed and you did not return, so I left my hiding place and came upon your bodyguard, who recognized me and wounded me. I escaped from him, but I should have died if you had not dressed my wounds. I wished to kill you, and you have saved my life. Now, if I live, I will serve you as your most faithful servant and will order my sons to do the same. Forgive me." So, जब वो जिस इंसान का किंग ने फर्स्ट एड किया था, जब वो बेटर फील करने लगा, तो उसने किंग से पानी मांगा पीने के लिए. तो किंग गया और उसके लिए फ्रेश वाटर लेके आया और उसे दिया. और तब तक सूरज ढल गया था और समय बीत चुका था और हवाएं थोड़ी ठंडी हो गई थी. तो किंग ने हर्मिट की हेल्प से उस बाउंडेड मैन को उठाया और हट में ले गए और उसे बिस्तर पे लेटाया. और वो जो बाउंडेड मैन था वो अपनी आंखें बंद करके लेट गया. और किंग भी थका हुआ था तो वो भी लेट गया और सो गया. जब किंग की आंखें खुली तो उसे तो कुछ वक्त लगा समझने में कि वो है कहाँ, और वो ये भी नहीं समझ पा रहा था कि वो स्ट्रेंज मैन कौन है, स्ट्रेंज बियर्डेड मैन कौन है जो बेड पे लेटा हुआ है. उतने में ही बियर्डेड मैन ने बोला, "फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दीजिए," उसकी कांपती हुई आवाज़ में. तो किंग ने बोला, "मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं हूँ और मैं किस चीज़ के लिए तुम्हें माफ़ करूँ?" तो फिर उस बियर्डेड मैन ने बोला कि आप मुझे नहीं जानते, पर मैं आपको जानता हूँ. मैं आपका एनिमी हूँ. मैं आपसे रिवेंज लेने आया था क्योंकि आपने मेरे ब्रदर को मार दिया था और मेरी प्रॉपर्टी को सीज करने का ऑर्डर दिया था. और मुझे पता था कि आप यहाँ हेलमेट के यहाँ अकेले आ रहे हैं, इसलिए मैं एक जगह छुपा हुआ था क्योंकि मैं आपको मारना चाहता था. पर जब आप नहीं लौटे तो मैं आपके बॉडीगार्ड के पास गया और उन लोगों ने मुझे पहचान लिया और उन्होंने मुझे घायल कर दिया. शायद मैं मर जाता और बचता भी नहीं अगर आपने मेरी जान ना बचाई होती. मैं आपको मारने आया था और आपने मेरी ही लाइफ बचा ली. अब जब तक मैं जीऊँगा, मैं आपका सबसे फेथफुल सर्वेंट बन के जीने के लिए रेडी हूँ. और मैं अपने बच्चों को भी यही बोलूँगा कि वो आपका सबसे फेथफुल सर्वेंट बन के रहें. प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए. मूविंग फॉरवर्ड, द किंग वॉज वेरी हैप्पी टू हैव मेड peace with this enemy so easily and to have won him over as a friend. He not only forgave him but said he would send his servants and his own doctor to look after him, and he promised to give back the man his property. King bahut khush hua ki kaise usne itna peace out feel kiya aur us enemy ko apna itna acha dost banaya. Aur usne ye bola कि वो उसे सिर्फ माफ़ नहीं करेगा बल्कि वो अपने सर्वेंट और डॉक्टर्स को उसके घर भेजेगा ताकि वो लोग उसकी सेवा कर सकें और वो उसकी प्रॉपर्टी भी वापस कर देगा.
Leaving the wounded man, the king went out of the hut and looked around for the hermit. Before going away, he wished once more to get answers to his questions. The hermit was on his knees, sowing seed in the beds that had been dug the day before. The king went up to the hermit and said, "For the last time, I beg you to answer my questions, wise man." जाने से पहले, जब वो छोड़ के जा रहा था किंग, तो जाने से पहले वो एक बारी हर्मिट से मिलना चाहता था. बिफोर गोइंग टू, जाने से पहले मिल के वो उससे हर्मिट से ये अपने उन क्वेश्चंस का आंसर जानना चाहता था. तो उन्होंने देखा कि हर्मिट वाज ऑन हिज नीज सोइंग सीड्स इन द बेड्स. तो जो खुदाई करके इन लोगों ने बेड बनाया था, उसमें हर्मिट वो सीड्स रख रहा था. तो किंग उनके पास गया, हर्मिट के पास, और बोला कि मैं आपसे बेग करता हूँ कि आप मेरे क्वेश्चंस का आंसर दे दीजिए मेरे जाते जाते. यू हैव ऑलरेडी बीन आंसर्ड, सेड द हर्मिट, स्टिल बेंडिंग डाउन टू द ग्राउंड एंड लुकिंग अप एट द किंग एज ही स्टूड बिफोर हिम. तो हर्मिट ने बोला कि तुमको तुम्हारा आंसर खुद ही मिल चुका है. और वो हर्मिट तभी भी बैठ के अपना काम कर रहे थे, और किंग की तरफ देख के उन्होंने उनसे ये बोला कि तुमको तुम्हारा आंसर खुद मिल चुका है. हाउ हैव आई बीन आंसर्ड, व्हाट डू यू मीन? तो किंग ने बोला, मुझे कैसे आंसर मिल गया, आपके कहने का मतलब क्या है? डू यू नॉट सी, रिप्लाइड द हर्मिट, इफ यू हैड नॉट पिटीड माई वीकनेस यस्टरडे एंड हैड नॉट डग दीज बेड्स फॉर मी, यू वुड हैव गॉन अवे. Then that man would have attacked you and you would have wished you had stayed with me. So the most important time was when you were digging the beds and I was the most important man. And to do me good was your most important business. तो हर्मिट ने बोला, क्यों तुमने नहीं देखा कि अगर तुम मेरी वीकनेस पे कल तुम्हें दया नहीं आई होती और तो तुमने मेरी हेल्प नहीं की होती तो और तो तुम वापस चले गए होते और वो इंसान तुम्हें मार देता, तुम पे अटैक कर देता और तुम ये विश करते कि शायद तुम मेरे साथ और देर रुक जाते. तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज वेन यू वर डिगिंग द बेड. तो तुम्हारा फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम था, वो क्या था? जब तुम ये बेड्स को खोद रहे थे. एंड आई वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन, और मैं सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान था उस वक्त. एंड टू डू मी गुड वॉज योर मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस, और मेरे लिए अच्छा करना तुम्हारा सबसे इम्पॉर्टेंट बिजनेस था. आफ्टरवर्ड्स व्हेन द मैन रैन टू अस, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज व्हेन यू वर केयरिंग फॉर हिम. फिर उसके बाद जब वो इंसान दौड़ते हुए हमारे पास आया, तो सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम था जब तुम उसकी केयर करके उसकी ड्रेसिंग कर रहे थे. बिकॉज इफ यू हैड नॉट ड्रेस्ड हिज वाउंड्स, he would have died without having made peace with you. क्योंकि अगर तुम इसे dress ना करते तो वो मर जाता तुम्हारे साथ सब कुछ सही करने से पहले. So he was the most important man. तो वो सबसे ज़रूरी इंसान था. And what you did for him was the most important business. और तुमने जो उसके लिए किया वो सबसे important business था. Remember then, there is only one time that is important. And that time is now. It is the most important time because it is the only time we have any power to act. एक चीज़ ज़िंदगी में हमेशा याद रखना कि सबसे important वक्त वो होता है जो अभी है, इस वक्त में है. And it is the most important time because it is the only time we have any power to act. क्योंकि हम जिस क्षण में हैं, हम उसी वक्त में कुछ react कर सकते हो, हमारे पास power होती है उस टाइम में एक्ट करने की. तो सबसे इम्पॉर्टेंट समय जो है वो अभी का है, क्योंकि कल किसी ने नहीं देखा. द मोस्ट नेसेसरी पर्सन इज द पर्सन यू आर विथ, और सबसे इम्पॉर्टेंट पर्सन जो है जिसके साथ तुम इस वक्त में साथ में हो. फॉर नो वन नोज व्हाट विल हैपन इन द फ्यूचर एंड वेदर वी विल मीट एनीवन एल्स. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस is to do that person good because we were sent into this world for the purpose alone. सबसे important
पर्सन वो है जिसके साथ हम इस वक्त में हैं। और क्योंकि फ्यूचर तो किसी ने देखा ही नहीं है, किसी को नहीं पता फ्यूचर में हम किसी और से मिलेंगे भी या नहीं, और सबसे इम्पॉर्टेंट काम हमारा ये है कि हम सबके साथ अच्छे से रहें और सबके साथ अच्छा करें, क्योंकि हम इस दुनिया में भेजे गए हैं अकेले रहने के लिए और हमें अकेले ही जाना है। तो जब तक हम इस दुनिया में हैं, जब तक लोग हमारे साथ हैं, हमें हमेशा सबके साथ अच्छा करना चाहिए। तो इस स्टोरी से हमें ये सीख मिलती है दैट वी हैव टू बी गुड विद एवरीवन, वी शुड टेक केयर ऑफ ईच एंड एवरी पर्सन इन आवर लाइफ। सो टुडे वी आर डन विद दिस चैप्टर। Tomorrow we are going to do our exercises like question answers and fill in the blanks. Till then, take care and have a good day.